है दोस्तों, अभी हम आए हैं भट्ठा पे। ये कभी काम चल रहा है। यार मैं आया था घूमने के लिए अभी। मैंने कहा थोड़ा कुछ किया जाए, वीडियो बने। अभी चलते हैं। बोरा पकड़ो, बोरा। चलो चलो अभी पेशाब। चलिए ठीक है। हेलो हेलो भाई, हेलो। आप कैसे हैं? आप लोग बताइए कमेंट करके। हाँ।